जो चोर गाड़ियां को चोरी करके ले जाता है आज उसका पापड़ बनने वाला है। आओ देखते हैं। तो बताऊं इनमें से कौन सी गाड़ी चोरी की है। मुझे लगता है यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं उसे पास कर दूंगी, लेकिन इसके लिए तुम्हें मेरा एक छोटा सा काम करना होगा। इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा। और जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ का नाम जरूर लिख देना। तो देखा दोस्तों, यही थी ना चोरी की गाड़ियां।